ढीला छोड़ेगा, हाँ छोड़ दीजिए, ढीला छोड़िए शरीर। पिन पूरा किया हुआ, ढीला छोड़ेंगे बिल्कुल भी, हाँ और ऊपर आए, ढीला छोड़े, हाँ रिलैक्स, ढीला छोड़ेंगे, ठीक है। पेट के बल जाए, हाथों को बाहर और नीचे आइए और नीचे, बस हाथों को बाहर करें, ठीक है। गहरी सांस लें, ढीला छोड़ें, गहरी सांस लें, ढीला छोड़ें, छोड़ें, पूरी बॉडी ढीली छोड़ेंगे, रिलैक्स, ठीक है। एक बार और, ढीला छोड़ें, छोड़ें, हाँ एक बार और, ढीला छोड़ें, छोड़ें, हाँ ठीक है। उठ जाएं, ठीक, हाँ ढीला छोड़िए, ढीला, ढीला, हाँ बहुत बढ़िया, इधर रखेंगे, बस बहुत बढ़िया, ठीक है। अब तो लेट जाइए, मैं तब करवट ले लीजिए इस तरफ, ठीक, थोड़ा सा और आगे आएंगे, बस हाथ है, हाथ ऐसे रखिए, पकड़ लें साफ, हाँ ठीक, देखिए ढीला छोड़िए, ठीक है। उधर आइए, उसका पट ले लीजिए, ऐसे पकड़ेंगे, हाँ सर को पीछे रखें, थोड़ा सा, गहरी सांस लेंगे, धीरे छोड़ेंगे, छोड़िए, ठीक है। गहरी सांस लीजिए, धीरे छोड़िए, छोड़ दीजिए बिल्कुल ढीला, हाँ जींस पहन को जरूर लोअर पहन गए, सरसों में की गाड़ी में लेते हैं उसी को मोटिफाई करा रहे हैं, पूरा टेम्पू पकड़ के चले हैं, आएंगे मुझे लगा कि दो लोग और फोन किए थे, उनको बोले थे उनको पेट की दिक्कत है, तो मुझे लगा कि आप ही हैं। हम तो एक बार और फोन किए थे, 10-15 दिन पहले चले गए। हाँ
ठीक है, सीधे की तरफ है और नीचे है थोड़ा सा। गहरी सांस लेंगे, रिलैक्स में, बस गहरी सांस लेंगे, रिलैक्स में, रिलैक्स, रिलैक्स में, एक और बस एक और। नाक में तो कोई दिक्कत है ना? नहीं नाक में कोई दिक्कत ठीक है, उठे। आगे झुक के देखें। हाँ, ऊपर उठे। 20 सेंटर में एकदम क्या? 20 सेंटर में एकदम पेन है हल्का, मतलब राहत मिला है। आया हूँ ना हाँ, तो अकड़ गया था, अभी रिलैक्स अच्छा लग अभी रहा है? थोड़ा रिलैक्स मिला है, लेकिन बीच में से जा रहा हूँ मेन सेंटर के बीच में। ठीक है, ठीक है। अभी एक थोड़ी सी एडजस्टमेंट हम और कर रहे हैं यहाँ पे, तो अभी आपको आराम मिल जाएगा। ठीक है ना?